तो दोस्तों ये देखो गेहूं की खदाई हो रही है। जिसको नहीं पता ऐसे होती है। देखो उधर से गेहूं लाया गया, डाला गया, फिर ये देखो यहाँ से उठ रहा है शावर, गेहूं का शावर। देखा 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 छिलके वगैरह। देखो ये छिलके हैं, ये जो पहाड़ जैसा दिख रहा है ये छिलके हैं और मेन गेहूं ये है। ये देखो जो वो दीदी देखो गार्ड उसके नीचे से आ रहा है, ट्रक के नीचे से देखो गिर रहा है। ये देखो ये है तसले में ये गेहूं है और ये खंदाई हो रही है। तो आगे चलते हैं।